खांसी की शिकायत है, चाहे वो कुछ दिनों की खांसी हो, चाहे वो बहुत पुरानी खांसी हो। आज हम इस वीडियो में एक ऐसी होम रेमेडी देखेंगे जिसे यूज करके आप अपनी पुरानी से पुरानी खांसी को ठीक कर सकते हैं। माई सेल्फ डॉक्टर अजरा एहतेशाम, वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल। चलिए बिना किसी देरी के इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं। इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। अपने एनवायरनमेंट में, वातावरण में बहुत सारे बैक्टीरिया और वायरसेस घूमते रहते हैं। वो एंट्री करते हैं जब हम सांस लेते हैं। अगर हमारी इम्यूनिटी अच्छी है तो हमें कोई भी फर्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर आपकी इम्यूनिटी लो है, वीक हैं आप, तो फिर वो लंग्स में जाते हैं, वहाँ पे ब्रोंक्यूल्स में स्वेलिंग क्रिएट करते हैं, सूजन क्रिएट करते हैं, इन्फेक्शन होता है। फिर उसके बाद आपको ब्रोंकाइटिस, एलर्जिक ब्रोंकाइटिस होता है, अस्थमा, इस तरीके की बीमारियों से गुजरना पड़ता है। उसके बाद आपके चेस्ट में कफ बनना स्टार्ट होता है। कफ एक सिम्टम है ये बीमारियों का। फिर वो रातों रात आपको ज्यादा बढ़ने लगता है, रात में ज्यादा परेशानी देता है, सांस लेने में आपको तकलीफ होती है और चेस्ट पेन या सीने में दर्द, इस तरीके की प्रॉब्लम होती है। आज हम जो होम रेमेडी देखेंगे उसके लिए हमें सिर्फ और सिर्फ 5 चीजें चाहिए जो आपके घर में बहुत इजीली मिल जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली जो चीज हमें चाहिए वो है हनी, शहद जिसे हम कहते हैं। हनी में म्यूकोलाइटिक प्रॉपर्टी है, एक्सपेक्टोरेंट प्रॉपर्टी है। वो आपके चेस्ट में जो बहुत दिनों से आप खांसते हैं तो सांस के नली में जो चिपक जाता है म्यूकस, उसे पतला करने में हेल्प करती है और फिर वो आपके चेस्ट से बाहर आ जाता है ताकि आप सांस आराम से ले लें और सांस लेने में आपको तकलीफ ना हो। नेक्स्ट जो हमें चाहिए वो है काला नमक। काला नमक आप दोनों रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम में यूज होता है, चाहे वो वेट कफ हो, गीली खांसी हो, चाहे सूखी खांसी हो, ड्राई कफ हो। जो काला नमक होता है, जब हम बहुत दिनों से खांसते हैं, पुरानी खांसी है या इवन इन एक्यूट खांसी में भी आपके जो चेस्ट में ब्रोंक्यूल्स होते हैं वो जकड़ जाते हैं, कंस्ट्रिक्ट हो जाते हैं बार बार खांसने की वजह से, तो काला नमक उसे वो रिलैक्स करता है ताकि आप आराम से सांस ले पाएं और खांसी आपकी कम हो, कफ आपका कम हो। द नेक्स्ट वन इज अजवाइन। अजवाइन हम देखते हैं बच्चों में भी यूज करते हैं। चेस्ट कंजेशन जब रहता है ज़्यादा तो अजवाइन से हम बच्चों को सेकते हैं या जो भी और भी प्रोसीजर हम यूज़ करते हैं अजवाइन को, वो बहुत अच्छा होता है कफ कम करने में और आपके चेस्ट को ओपन करने में, कंजेशन को दूर करने में। नेक्स्ट वन इज क्लोज, जिसे हम लौंग भी कहते हैं। लौंग यूज करने से आपके चेस्ट का इन्फेक्शन कम होता है, कफ कम होता है, सांस लेने में आपको तकलीफ नहीं होती, कंजेशन कम होता है। एंड द लास्ट एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट वन है जिंजर, अदरक जिसे हम कहते हैं। अदरक बहुत अच्छी प्रॉपर्टी कंटेन करता है, एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी है। जो हमारे चेस्ट में इन बैक्टीरिया और वायरसेस ने इन्फेक्शन क्रिएट करने से ब्रोंक्यूल्स में स्वेलिंग क्रिएट किया है, सूजन आया है, उसको जिंजर कम करता है। जिंजर में बहुत अच्छी प्रॉपर्टीज होती हैं, वो कफ को कम करता है। इवन साइनोसाइटिस जैसी प्रॉब्लम में भी जिंजर बहुत अच्छा वर्क करता है, इसीलिए जिंजर को हमें यूज करना है कफ में भी। अब इस 5 चीजों को आपको लेना कैसे है। हनी आपको लेना है 2 टेबल स्पून। उसके बाद काला नमक, अजवाइन को 1/4 टेबल स्पून लेना है और 4 लौंग ले लीजिए और उसको ग्राइंड कर लीजिए, फाइन पाउडर बनाना है आपको। और जो आपका 5th इंग्रेडिएंट है जिंजर, उसको आपका जूस लेना है, उसको आप ग्राइंड कर लें, कपड़े से दबाकर उसका जूस निकाल लें। उसका भी 2 टेबल स्पून हमें जूस लेना है। सबको एक साथ मिक्स करें और कांच की बोतल में ये रेमेडी को बनाकर रख लें। अब इसको आपको लेना कैसे है, सुबह और शाम आधी आधी चम्मच लेना है। सुबह आप कभी भी ले सकते हैं, लेकिन ये ध्यान रखें कि रात में सोने से पहले ही लें, क्योंकि रात में कफ ज्यादा बढ़ जाता है और सांस लेने में तकलीफ होने लगती है, तो इससे आपको आराम रहेगा। आधे गिलास गर्म पानी से आप डायरेक्ट चम्मच से लें और गर्म पानी पी लें। अगर आपको बहुत ज्यादा कड़वा लग रहा है तो आप पानी में मिक्स भी कर सकते हैं, और अगर फिर भी आपको ज्यादा कड़वा है तो यू कैन ऐड हनी मोर, नो प्रॉब्लम, ज्यादा शहद उसमें ऐड कर सकते हैं आप। 3 टेबल स्पून ऐड कर लीजिए। अब इसको कंटिन्यू करें 3 से 7 दिन। अगर थोड़ी पुरानी खांसी है आपकी,
3 से 7 दिन में 2 बार आपको लेना है इसे, बहुत अच्छा फर्क पड़ेगा। और 7 दिन के बाद आपकी खांसी अगर बंद हो जाती है तो आप ये रेमेडी को स्टॉप कर लें और फिर कभी वापस सिम्टम्स आते हैं तो आप यूज कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको कोई बहुत शिद्दत वाली खांसी और बहुत ज्यादा ही पुरानी खांसी है, आपको सांस लेने में तकलीफ हो रही है, अस्थमा की भी प्रॉब्लम है और रैटलिंग कफ है, घरघराहट की आवाज आती है, तो आप इसे कंटिन्यू कर सकते हैं फॉर 1 मंथ, कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। और अगर वायरल इन्फेक्शन की वजह से हुई है खांसी, अभी 2 ही 3 दिन हुआ है और बहुत खांसी आ रही है, तो आप 30-30 मिनट पे इसे रिपीट करें जब तक आपकी खांसी नहीं रुक जाती। 1 घंटे में आपकी खांसी में बहुत अच्छा आपको फर्क दिखाई देगा। अगर आप ये डोज बच्चों को देना चाहते हैं तो बस डोज को आप आधा कर दें। अगर आप ½ टीस्पून ले रहे हैं तो उन्हें 1/4 टीस्पून देना है। 10 साल के ऊपर के बच्चों को ही आपको ये रेमेडी देना है। डिजीज के लिए आप सेल्फ मेडिकेशन ना करें, कोई भी मेडिसिन लेने से पहले डॉक्टर की एडवाइस जरूर लें। अगर आपको इस वीडियो में थोड़ी भी इंफॉर्मेशन मिली हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। यस, बेल आइकन बटन दबाना मत भूलें ताकि आने वाली सारी हेल्थ टिप्स से आप अपडेटेड रहें। हेल्दी रहें, हेल्दी खाएं, एज योर हेल्थ इज आवर प्रायोरिटी। थैंक यू।